इसा कभी हुआ ही नहीं कि प्रेम हो और पता ना चले लेकिन साधरनता हमें प्रेम को जतलाना पड़ता है बतलाना पड़ता है प्रेम ये एक दूसरे से कहते नहीं ठकते कि मचे तुमसे प्रेम है ये सिर्फ इस बात की खबर है कि उन्हें डर है कि कहीं ऐसा तो नहोगा कि हम यहां जलते ही रहें और दूसरी तरफ पता ही ना चले इधर हम मरते ही रहें और दूसरी तरफ खबर भी नहोगा पर ऐसा कभी हुआ ही नहीं, ऐसा कभी होता ही नहीं, प्रेम इतनी बड़ी गटना है, छिपाय नहीं छिपती, तुम्हारा रो रो कहने लगता है, तुम्हारे होने का धंग कहने लगता है, तुम उठते और धंग से हो, तुम बोलते और धंग से हो, तुम्हारी आखें बदल जाती प्रेम इतने विराट का उतराना है तुमने कि तुम्हारी सारी सीमाएं डमाडोल हो जाती तुम इत मस्ती से भर के चलते हो जैसे सराबी चलता है और जिसने प्रेम की सराब पी लिए फिर उसे सराब की जरूवत नहीं रह जाती सराब की जरूवत ही इसलिए पढ़ती है कि कहीं प्रेम की सराब से चूकना हो गया दुनिया में सराब बढ़ती चली जाती है क्योंकि प्रेम घटता चला जाता है मस्ती तो चाहिए ही एक बेखुदी तो चाहिए ही अनिता आदमी जीए कैसे किस सहरे जीए कुछ भीतर लबालब कुछ भरापन तो चाहिए ही अनिता आदमी जीए किस लिए जीए किस कारण जीए एक मस्ती तो चाहिए ही अनिथा चलना बोज हो जाता है उठना बोज हो जाता है किसलिए उठो, क्या प्रयोजन जीवन एक सौभाग नहीं मालूम होता प्रेम के बिन जीवन एक दुरभाग बन जाता है तब लोग जीवन को गसीट दे तब जीवन तुम्हारे साथ लंगडाता है तब जीवन का आसिरवात तुम्हें उपलब्द नहीं होता उल्ट ऐसा लगता है कि किस दुष्ट परमात्मा ने ये मजाक की फियोदोर दोस्तवर्सी का प्रिसिद उपन्या से ब्रदर्स कर्म जोर अनुठा अपने दरह का अकेला विश्व साहित में फिर वैसी दूसरी कोई करती नहीं उसमें एक नास्तिक पात रहे जो जीवन से ऐसा उदास इतना बुझा बुझा हो गया है कि एक दिन परमात्मा की तरफ आकास की तरफ आख उठाके कहता है कि मुझे तुझ में बरोसा तो नहीं मैं जानता तो नहीं कि तु है लेकर अगर कहीं तु हो और मुझे मिल जाए तो मैं ये जीवन तुझे वापिस लोटाना चाहता हूँ ये तुझे नहीं मुझे जीवन में प्रवेस का अधिकार दिया ये तु वापिस ले ले नहोना भला इस होने से प्रेम के बिना होने से नहोना भला हो जाता है और अगर प्रेम हो तो नहोना भी एक गहन होने को अपने भीतर समा लेता है होने की तो बात ही छोड़ो ना होना भी सुखद हो जाता है होना तो परिपून आनिंद हो जाता है ना होना भी सुभागेपून हो जाता है प्रेम जीवन की जोती है प्रेम के बिना घर ऐसे है जिसे दिया बुझ गया हो अंदेरा घर प्रेम के बिना जीवन ऐसे है जिसे वीना के तार तूट गए हूँ संगीश से खाली और सुनने वीना प्रेम से बिना जीवन ऐसा है जिसे ब्रक्ष तो हो और फूल ना आये हो और फूलों ने आने से इंकार कर दिया हो बांज ब्रक्ष प्रेम जीवन को भरता है प्रेम के बना जीवन की प्याली खाली प्रेम हो तो भर जाती और जब तक प्रेम नहो तब तक तुम्हें लगता ही रहेगा खाली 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 एक उदासी एक संताप एक चिंता विर्थ की भागदौड कहीं कोई सार नहीं, कहीं कोई अर्थ नहीं, कहीं कोई ले नहीं जैसे किसी ने मजाक किया हो जैसे परमात्मा सुभ नहो सैतान हो जैसे उसने मजाक किया हो, तुम्हें सताने के लिए पैदा किया हो कि तुम केल बिलाओ, कि तुम परिशान हो, कि तुम पीडित हो और वो दुष्ट आताई उपर से बैठ के इस खेल को देखे प्रेम जैसे ही तुमें छूता है जैसे सुभे की थंडी हवा आ जाए फुलक फुलक ताजा हो जाए जैसे रात चांद हो गया है सथ तर्फ चांदी फैल जाए सुभे की आज जो रंगत है वह पहले तो न थी क्या खबर आज खरामा सरे गुलजार है कौन आर्च मेरे बगीचे से कौन गुजर गया सुभे की आज जो रंगत है पहले तो न थी सुबह तो बहुत हुई है सुबह पहली बार होती है जब प्रेम होता है सुबह की आज जो रंगत है वह पहले तो न थी क्या खबर आज खरामा सरे गुलजार है कौन कौन आज सुबह सुबह मेरे बगीजे से गुजर गया है कौन मेरे हिर्दे से गुजर गया है दीप माली का सज गई साम गुलनार हुई जाती है देखो तो सही यह जो निकला है लिए मसले रुकसार है कौन यह कौन मेरे हिर्दे में मसाल लेकर निकल गया है साम गुलनार हुई जाती है देखो तो सही यह जो निकला है लिए मसार यह जो निकला है लिए मसले रुकसार है कौन प्रेम आता है एक जंजभात की तरह जगा जाता है प्रेम आता है नीम तोर जाता है प्रेम आता है प्रकास से भर जाता है प्रेम आता है तच्छन लगता है अब जीवन में गती आई गंतव आया कहीं पोहुचने जैसे कोई बात हुई नाओ को दिसा मिलती मैं तू समझ लूँगा अगर तुम्हें ये समझ में आ गया हो सुभए की आज जो रंगत है वो पहले तो ना थी अगर तुम्हें ये समझ में आ गया हो कि आज दिल का हाल कुछ और किसी ने चुआ है और बीना जाग उठी किसी ने चुआ है और बीना गुन गुनाने लगी किसी ने चुआ है और मौन बोल उठाए तुम्हें भर पता हो तुम मेरी फिकर छोड़ो तुम्हें पता चले इसके पहले मुझे पता चल जाएगा तुम्हें पता चलेगा उसके पहले मुझे पता चल जाया क्योंकि तुम भी अपने हिर्दे के उतने करीब नहीं जितने मैं तुम्हारे हिर्दे के करीब हूँ तुम्हें पता चलने में थोड़ी देर लग जाएगी तुम अपने से थोड़े जादा दूर हो मैं तुम से ज़्यादा करीब हूँ क्योंकि मैं अपने करीब हूँ जो अपने करीब है वो सबके करीब है क्योंकि अपने करीब होना सबके करीब हो जाना उस भीतर के जगत में अपना उपर आया कोई है उस भीतर के जगत में मैं और तू कोई है जिस दिन में अपने करीब हुआ उसी दिन में तुम्हारे करीब हो गया हुआ हो सकता है प्रेम तुम्हारे भीतर जगे तुम्हे थोड़ी देर से पता चले तुम पहले तो चौकोगे पहले तो तुम भरोसा न कर सकोगे पहले तो तुम संदे से भरोगे कि ये क्या हुआ है जरूर कोई कलप न होगी कोई मन का खेल फिर कोई खेल फिर कोई स्वपन ने पकड़ा मालम हुआ है पहले तो तुम लाख उपाय करोगे इसे जुठलाने के कि ये नहीं, क्योंकि ये खत्रा है, ये जोखम, यहाँ चलना खत्रे से खाली नहीं, पहले तो तुम समहा लोगे, तुम्हारे पैर तो कभी न लड़ खड़ाए थे, तुम तो सदा समहल के चले थे, तुम तो बड़े पीन थी, आज ये तुम्हें क्या हुआ है, तुम पहले तो किम करतब बिमोल हो जाओगे, तुम्हारा सारा अतीत डगमगा जाया है, ऐसे तो तुम कभी भी ना थे, ये कुछ नया हुआ है, तुम इंकार करोगे, क्योंकि मन, जो अतीत है, उससे ही बना रहना चाहता है, मन नए से भैबी थे, इसलिए तो मन परमात्मा को कभी भी नहीं खोच पाता, क्योंकि परमात्मा नितनूतन है, मन तो बंधी लकीर का फकीर है, बंधे बंधा है, रास्तों पर सुईध हपून दौडता रहता है, ट्राम गाड़ी है, बंधी पट्रियों पर दौलती रहती है, ऐसा मन है, जब पहली दफ़ा तुम पाओगे कि पट्रिया नीचे सहट गई, बिना पट्रियों के तुम अंजान में उत्रे जाते हो, गबड़ा जाओगे, ठीटक के खड़े हो जाओगे, पुरा ने, सुद्र को पकड़ने की चेस्ठा करोगे, नए से बचना जाओगे, लेकिन प्रेम आ जाए, तो तुम बचना सकोगे, देर अबेर तुम्हें सुईकार करना ही पड़ेगा, क्योंकि प्रेम का आनंद ऐसा है, अपर्चित है माना क्योंकि आनंद नहीं तुम्हें अपर्चित है अंजान है माना क्योंकि जो तुमने जाना है वो जानने योग भी कहां था उतरते हो किसी ऐसे लोक में जिसका हाथ में कोई लकसा नहीं अपर्चित है